सेकेंड रूल है हमारा, ए का उच्चारण अ कब होता है। जैसे कि अ का हमने अ और आ हमने एक्सप्लेन किया है, उसके बाद में अ कब पढ़ते हैं, जब किसी वर्ड में ए के बाद डबल एल आए तब ए को अ पढ़ते हैं। जैसे ए के बाद में डबल एल तो अ, डबल एल लो, ऑल, टी ए डबल एल टॉल, एफ ए डबल एल फॉल, एस एम ए डबल एल स्मॉल, सी ए डबल एल कॉल। थैंक यू।